लड़कियों के तो मायके होते हैं, थोड़ा आराम करने चली जाती हैं, थोड़ा खुलकर हंस लेती हैं, पर लड़के कहाँ जाते हैं? वो किस दरवाजे पर दस्तक दें? लड़कों का कोई मायका नहीं होता, उनका तो हर घर जिम्मेदारी बन जाता है। वो माँ के आंसू पोंछते हैं, बाप की चुप्पी समझते हैं, पत्नी की उम्मीद उठाते हैं और बच्चों के सपनों में खुद को भूल जाते हैं। लड़के थकते भी हैं पर कहते नहीं, टूटते भी हैं पर दिखाते नहीं कि छुट्टी भी घर के खर्च में लग जाती है और उनकी नींद भी कल की चिंता में। लड़कियां मायके जाके थोड़ा बच्चा बनाती हैं, पर लड़के लड़के तो बचपन से ही मर्द बनो सुनते सुनते सीधे जिम्मेदार बन जाते हैं। लड़कों का कोई मायका नहीं होता, उनका मायका उनकी खामोशी है, उनकी थकान है और उनकी मजबूरी है।